दुनिया में बहुत से जानवर हैं, लेकिन मैं आज बाघ के कुछ फैक्ट बताऊंगा जो शायद ही आपको पता होंगे। बाघ को शिकार ना मिलने पर बाघ छोटे जंतुओं को भी खा लेता है। ज़रूरत पड़ने पर बाघ मेढक, छिपकली और मगरमच्छ जैसे जीवों को भी खा लेता है। बाघ दिन में ठंडे समय पर शिकार करना पसंद करता है और बाघ एक दिन में 9 से 10 किलो तक मांस खा लेता है। छोटे छोटे जंतुओं को मारकर मादा बाघ अपने बच्चों को शिकार करना सिखाती है। मादा बाघ अपने बच्चों को 90 से 100 दिनों के अंदर ही जन्म दे देती है और साथ ही 5 से 6 बच्चों को एक साथ जन्म देती है। क्या आपको ये बात पता थी? अगर नहीं तो कमेंट करके ज़रूर बताना और नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।